आदेश आदेश जय गुरु गोरखनाथ। मैं सनी शर्मा फिर से हाजिर अपने चैनल सनी नाथ पे स्वागत करता हूँ सभी भावना का। आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ। मंत्र जाप के समय कान में आवाज़ आना काफ़ी ज़्यादा लोगों के साथ होता है। 33 कोटि देवी देवताओं की कृपा और अनहद नाद का सुनाई देना, ये शक्ति गुरु मंत्र की होती है। जो लोग गुरु के सानिध्य में या किसी के सानिध्य में चलते हैं उन लोगों के साथ ये अनुभव होता है। एक लॉन्ग पीरियड में जब पूजा करते हैं, ये एक सफलता का संकेत है, ये एक सिद्धि का संकेत है। काफ़ी ज़्यादा लोग इंटरनेट पे भटकते हैं, उनको पता नहीं लगता है। जैनों में क्या होता है कि आप जब कोई भी मंत्र जपते हो, मंत्र की एनर्जी पावर जब आपके भीतर जागृत हो जाती है, तब आपको ये सारे अनुभव आने चालू हो जाते हैं। तो सर्वप्रथम निवेदन रहता है, स्क्रीन के ऊपर मेरी वेबसाइट है। अगर कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती, मंत्र तंत्र क्रिया या एनीथिंग कैसे आपने कोई पोस्ट या ब्लॉग पढ़ना है, चाहे सपनों के ऊपर है, चाहे कोई साधना सिद्धि, वेबसाइट पर जरूर विजिट करें sunnynathsharma.blogspot.com। डायरेक्टली जाएँ, वहाँ पे टैग्स लग रहे हैं गुरु गोरखनाथ की साधना है 984 से। तो जिस साधना में जिसमें आप एंट्री लोगे उसी में आपकी एंट्री हो जानी। तो बाकी की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। 3 मेरे चैनल है, गुरु गोरखनाथ शिव गोरक्षनाथ। इंटरनेट की दुनिया में कोई मेरा गुरु का कोई चेला को गुरु ने किसी के झांसे मत फंसना। सभी धर्मों का आदर सत्कार करते हैं और व्यक्तिगत दायरे को ध्यान में रखते हैं। मेरा काम सिर्फ आप लोगों को जानकारी देना, अन्यथा कोई भी मंत्र, किसी भी मंत्र का अनुष्ठान करना है गुरु सानिध्य में करना। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें ताकि लाइव चैट में मेरे साथ फ्री में बात कर सकते हो। बाकी सारी सर्विस पेड है मेरी और उनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी मैंशन है। मंत्र जाप करते समय कान में आवाज़ आना, लोगों को लगता है कि ये कौन सी सिद्धि का प्रमाण है। तो मैं आपको तो ये सिद्धि नहीं होती है। ध्यान की अवस्था, शून्य मंडल में जब एंट्री होती है, अनहद नाद बोलते हैं, निंद्र अवस्था में चले जाना। 2 प्रकार के माइंड होते हैं, वो आप इंग्लिश में भी वो बोलते हैं कि इसकी डिटेल इंटरनेट पर आपको मिल जाएगी। आप इनके बारे में हिंदी में भी पढ़ सकते हो, बुक्स भी। जब आप कुंडलिनी शक्ति के ऊपर अध्ययन करोगे, किसी चीज़ की आप वहाँ पे जानकारी लोगे तो आपको पता लग जाएगा। एक जागृत माइंड, हिंदी में बोलूँ, एक जागता हुआ, एक सोता हुआ, 2 प्रकार के होते हैं। इंग्लिश में इसकी व्याख्या अलग है। इंग्लिश में इसको व्याख्या करी गई है जिन लोगों को समझ में आती है। आम पब्लिक को समझ में नहीं आती तो बोलता है एक सोता हुआ दिमाग होता है, एक जगता हुआ होता है। जब आप निंद्रा अवस्था में चले हो, सोते हुए में चले जाते हो, तो तब आपके माइंड में जो आपने प्रश्न जागते हुए में पुट कर दिए वही उसी माइंड में चलते हैं। फिर उन्हीं के आप बात करते हो, आपके अंदर से ही आवाज़ आती है। इसी कंडीशन को वो बोलते हैं कि निंद्र अवस्था शून्य मंडल में जब आप एंट्री कर जाते हो, तब आप अपने प्रश्नों का उत्तर पाते हो। ये किन लोगों के साथ होता है? जिनका ध्यान अच्छा होता है, जल्दी लग जाता है, जो संसारिक जीवन से अपना लिंक तोड़ लेते हैं। यानी कि इन द सेंस कि जब वो भक्ति कर रहे हैं उसी वक्त लिंक तोड़ता है। ऐसा नहीं कि इनके बच्चे नहीं होते, शादी नहीं कर सकते या इनके बच्चे नहीं हो सकते, ऐसा कुछ नहीं है। ये ध्यान की अवस्था है कि उनका ध्यान तगड़ा है, ऑरा स्ट्रॉन्ग है, जल्द ही उनको वो चीज़ फील करवा देता है। कानों में आवाज़ आना, अनहद नाद, ये एक प्रकार की कुंडलिनी शक्ति, कुंडलिनी अवेकिंग, और बोल सकते हैं कि आपके पास देवी देवताओं के साथ कनेक्टिविटी की सिद्धि है। ये आप किसी के साथ भी जुड़ के, आप किसी व्यक्ति के साथ भी जुड़ सकते हो इसके लिए। ज़्यादा जानकारी के लिए मेरी वेबसाइट पर विजिट करें।